मेरे नबी ने फरमाया कि एक अल्लाह के ताल्लुक वाला बंदा या बंदी अपनी ज़रूरत में अटका हुआ है और अल्लाह से मांग रहा है और रो रहा है, ऊपर से दरवाज़ा नहीं खुल रहा है, कहता पता नहीं क्या नाराज़गी हो गई है। हत्ता कि फरिश्ते सिफारिश करते हैं कि या अल्लाह, ये इतने देर से बेचारी रो रही है, ये इतने देर से रो रहा है, या अल्लाह इसका काम कर दे। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं उहिब्बु अन अस्मा हनीनहु, मुझे इसका रोना बड़ा प्यारा लग रहा है, मैं चाहता हूँ कुछ और रो ले। दे दिया तो फिर क्या रोना, लिहाजा मैं चाहता हूँ थोड़ा ये रो ले, इसलिए लेट हो रहा है, इसलिए लेट नहीं हो रहा कि मैं नाराज़ हूँ। तो अल्लाह ताला के मुख्तलिफ अपने बंदों के साथ मामलात हैं।